ये पढ़ने की उम्र है। जिस वक्त पे तुम फ़ोन और सोशल मीडिया में अपने समय को बर्बाद करते हो, वो तुम्हारी मेहनत करने का वक्त होता है। जिस उम्र में तुम यूं ही समय को बर्बाद कर रहे हो, ये उम्र कामयाब होने के लिए है। देखो, इस दुनिया में किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुम कामयाब हो जाओ तो ये तुम्हारे लिए ही अच्छी बात है, लेकिन अगर तुम फेल हो जाओ तो ये दुनिया तुम्हारी कभी कोई अहमियत नहीं करती। ये बात सच है। इस ज़िंदगी में कामयाब होना तुम्हारी जिम्मेदारी है। जो इस बात को अच्छी तरह समझते हैं वो कभी भी अपने वक्त को बर्बाद नहीं करते, क्योंकि उन्हें पता होता है उनका सपना उनकी जिम्मेदारी है। इसीलिए मेहनत करो,